आपको यदि हमेशा हिचकी आती हो, हिचकी के लिए पिपली, आंवला और सौंठ, पिपली और आंवला, सौंठ तीनों को समान मात्रा में मिला करके आप पाउडर करके लगभग 3 ग्राम की मात्रा में प्रातः और सायं यदि आप करते हैं सेवन, तो आपको मिलेगी हिचकी जैसी भयानक रोगों से मुक्ति। ये हिचकी रोग के लिए यह आंवले का प्रयोग एक रामबाण है, एक बहुत ही दिव्य और गुणकारी प्रयोग है। आप इसका प्रयोग करिए और हिचकी से आप पाइए मुक्ति।